आज मुझे इंटरनेट पे ये वाली वीडियो दिखा। इस वीडियो में दिखाया जा रहा था अगर हम रेत के ऊपर फेविकोल को डाल देंगे और फिर कुछ देर तक उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तो वो इतने सेटिस्फाइंग तरीके का स्लाइम बन जाएगा। वेल इसे ट्राई करने के लिए सबसे पहले मैं एक जगह पे थोड़ा सा रेत इकट्ठा कर लिया और फिर उसमें मैं पूरे 1 लीटर फेविकोल को डाल दिया। अब हमें कुछ नहीं करना, बस इसे थोड़ी देर तक मिक्स करते रहना है। जब तक मैं इसे मिक्स कर रहा हूँ तब तक आप लोग इस वीडियो को एक लाइक कर दो। लाइक करने के बाद कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आप लोग कहाँ से हो। नहीं वैसा तो बिल्कुल भी नहीं बना जैसा उस वीडियो में दिखाया गया था।